الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه محترم حضرات اور خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر یقیناً بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لاک ڈاؤن کی اس طویل مدت میں ہم لوگوں کو بظاہر ایک آزمائش میں مبتلا کیا، بظاہر ایک پریشانی کا سامنا ہم سب کو کرنا پڑا ہے، لیکن اس سب کے باوجود یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے پاس اللہ تعالیٰ کی تقریباً نعمتیں ہیں کہ وہ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ جی رہے ہیں. کچھ لوگوں کو پریشانی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے وسائل مہیا کر رہے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے. اور ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کے سلسلے میں جب ہم بات کر رہے ہیں تو ہم اور آپ یہ بات بھی دیکھیں کہ ابھی بہت جلد ہم اور آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک اور انعام ہونے جا رہا ہے. لاک ڈاؤن کی مدت میں آدمی کو سب سے بڑی شکایت اس بات کی ہے کہ میرے پاس کرنے کا کام نہیں رہ گیا ہے، میں ایک طرح سے گھر کے اندر یا اپنے ماحول کے اندر قید ہو کر رہ گیا ہوں. زندگی روٹین کی بن گئی ہے کہ ایک معمول زندگی کا روزمرہ کا بنا ہوا ہے، اسی میں صبح شام ہو رہی ہے، میرے لیے کچھ کرنے کا نیا کام یا نئی کوئی چیز میرے سامنے نہیں آ رہی ہے. اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ابھی آپ کے سامنے ماہ رمضان کی بابرکت ساعتیں شروع ہو رہی ہیں. یہ جو بابرکت ساعتیں شروع ہو رہی ہیں، رمضان کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے، یہ ایک طرح سے اس مصیبت کے وقت میں اللہ کی جو متعدد نعمتیں مجھ پر اور آپ پر ہوئیں اور ہو رہی ہیں ان میں ایک اور اضافہ اور بڑا بہترین اضافہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ماہ رمضان کی یہ مبارک ساعتیں مجھ کو اور آپ کو نصیب ہو رہی ہیں، تو یقیناً اس حساب سے لوگ سوچتے ہیں کہ آج تک ہم مسجدوں سے دور تھے تو فرض نمازوں سے صرف دور تھے، لیکن اب رمضان کے مہینے میں مسجدوں سے دوری بڑی شاق گزرتی ہے، بڑی مشکل گزرتی ہے، ایسا بہت سارے لوگ سوچتے ہیں اور ان کا سوچنا بجا ہے. لیکن اگر ہم برائی میں اچھائی تلاش کرنے، نقصان میں فائدہ تلاش کرنے، یا اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں میں بھی شکر کے پہلو تلاش کرنے والی تعلیمات کو سامنے رکھیں تو رمضان المبارک کی ان ساعتوں کا نصیب ہونا ایک نعمت ہے. اور لاک ڈاؤن کے اندر اگر یہ رمضان کا مہینہ مجھ پر اور آپ پر آ رہا ہے تو ہم ایک چیز دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ناحیے سے یہ ہمارے حق میں بہتر ہوا ہے. میں آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا کہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، اب اس رمضان کے مہینے میں ہم جو عبادتیں کرنے والے ہیں ان عبادتوں میں سے صرف اکٹھا ہو کر جو عبادتیں ہم کر سکتے تھے، جیسے پنج وقتہ نمازیں ہیں اور نماز تراویح ہے، پنج وقتہ فرض نمازیں اور نماز تراویح کے لیے مسجد میں ہم جو اکٹھا ہوتے تھے، اسی میں ہماری کمی نظر آتی ہے، بظاہر کمی. لیکن اس سے ہٹ کر باقی اگر آپ دیکھیں تو ماہ رمضان کی سارے خیرات اور ساری برکتیں ہم اور آپ کو نصیب ہونے والی ہیں.
अल्लाह ताला की तरफ से हम और आप अगर महसूस कर सकें तो आप दो चीजें देखें। एक है हम रमजान के महीने में अल्लाह की जो इबादतें करते हैं, और दूसरी चीज है माह रमजान की वजह से जो रौनक, जो चहल पहल, जो एक किस्म की खुशी का माहौल हमको देखने को मिलता है, यह दूसरी तरफ है। यकीनन हमारे और आपके इस रमजान में वो चहल पहल नहीं होगी, वो रौनकें नहीं होंगी, वो हमारे और आपके समाज के अंदर जो रूहानियत का मुजाहरा हर कदम पे हम देखते थे, शायद ये चीजें जो दिखाई देती थी वो कम हो जाएंगी। लेकिन अगर हम और आप देखें तो रमजान की इबादतों में से कोई इबादत घटी नहीं है, कोई इबादत हमसे छीनी नहीं गई है। और जहां तक फर्ज नमाजों और तरावी का मसला, मैं आपके सामने इसकी वजाहत अभी करने जा रहा हूं। बल्कि हम और आप अगर देखें तो एक नाहिए से यह फायदा ही तो है। खास तौर पे मर्द हजरात की अगर बात करें तो उनको अपनी दुकानदारी देखकर रोजे की हालत में अपनी दुकानदारी देखनी थी, काम करने वालों को रोजे की हालत में अपने काम करने थे, पढ़ने पढ़ाने वालों को पढ़ने पढ़ाने के लिए अपना वक्त लगाना था, बहुत कुछ उनको करना था। इस रमजान में अल्लाह ताला ने जहां एक मुसीबत, एक आजमाइश आपके सामने रखी है, उस मुसीबत में से खैर का यह पहलू निकल कर आता है कि इस रमजान के रोजों को अल्लाह ताला ने आपके और मेरे लिए आसान कर दिया है। आज हमारे लिए इस रमजान के रोजे इस नाहिए से आसान हो जाएंगे कि हम हमेशा की तरह अब मेहनत करके रोजा रखने के पाबंद नहीं होंगे। रोजे उन मर्दों के लिए बहुत आसान हो जाएंगे जिन्हें अपने कामकाज, अपनी मसरूफियात के साथ रोजा रखना होता था। इसलिए मैं आपके सामने जो सबसे पहली बात याद दिलाना चाहता हूं बतौर पैगाम की इस मुनासिबत से, वो ये है कि रमजानुल मुबारक का महीना मायूसी से ना करें, बेदिली से ना करें, बेजारगी से ना करें, पूरी खुशदिली से करें, पूरी तैयारी से करें। कमाल ये नहीं है कि हम और आप जैसा हम चाहते हैं वैसे रमजान को पाने में कामयाब हो जाएं। कमाल यह है कि जो रमजान जैसा हमें नसीब हो रहा है उसका खुशदिली से इस्तकबाल करके हम उसकी इबादत करने वाले बने, और उसमें जो इबादत हमसे हो सकती है उस इबादत को अंजाम देकर इस रमजान को गैर मामूली रमजान बना ले। आमतौर पर एक तबीयत हमारी बनी हुई है कि हमारे दिलो दिमाग के अंदर एक ढांचा, एक सांचा, एक मेयार तय हो जाता है, और हम चाहते हैं कि हमारे मतलूबा चीजें उसी सांचे में ढलकर हमारे सामने आए। अगर नेमत मिले और हमारी मर्जी, हमारी मंशा, हमारी ख्वाहिश के मुताबिक मिले, हम बहुत खुश होते हैं। लेकिन इबादतों का मामला ऐसा नहीं है। इबादत यही तो है कि अल्लाह ताला जहां रखे, जैसा रखे, जिस हालत में रखे, उसी हालत में अल्लाह ताला की बंदगी करके हम और आप दिखाएं। इसीलिए सबसे पहली बात आपको मैं ये याद दिलाना चाहता हूं कि हर साल की तरह इस साल के रमजान का भी खुशदिली के साथ, पूरी अपनी रूहानी तैयारी के साथ, अपने दिल की आमादगी के साथ, अपने दिमाग की पूरी हाजिरी के साथ, और बंदगी के उसी शुऊर के साथ, और अल्लाह ताला की इबादत करने के उसी शौक के साथ करें जो हर साल हम और आप करते हैं। रमजान मुबारक की ये साथें अल्लाह तबारक व ताला के पास उतनी ही मुबारक हैं जितनी पिछले रमजान की साहतें मुबारक थी, और इस महीने की इबादतें भी अल्लाह ताला को वैसे ही पसंद हैं जैसे पिछले रमजान की, या उससे पहले वाले रमजान की, या पिछले सालों वाले रमजान की इबादतें पसंद हैं। एक मोमिन का कमाल यह होता है कि वह हालात मुआफिक ना होने की शिकायत नहीं करता, लेकिन वो करता ये है कि हर हाल में, हर किस्म के हालात में अल्लाह ताला की बंदगी के कमाल को पाने की कोशिश करता है। और आज हम और आपको यही काम करने की कोशिश करनी चाहिए। मैं सबसे पहले आप हजरात और ख्वातीन को ये बात याद दिलाना चाहता हूं कि हर रमजान की तरह इस साल के रमजान को भी आप अपना गैर मामूली रमजान समझकर बिताने की कोशिश करें, और कोशिश ये करें कि ये रमजान भी जाए तो हमारी इबादतों से भरपूर जाए, अल्लाह ताला से रजामंदी की हालत में जाए, किसी महरूमी का जरा बराबर शिकवा हमारी जबान पे ना आने पाए हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर। मैंने जैसे कहा रमजान की रौनकें घटी हैं, इबादतें हकीकत में घटी नहीं है, हत्ता के जो कमी इबादतों में हमें नजर भी आ रही है, आप देखेंगे कि हकीकत में अल्लाह ताला के पास वो इबादतें घटती नहीं है। तो जब हमारी इबादतों में कमी नहीं है, रौनकों में कमी है, तो रौनक आज नहीं तो कल अल्लाह ताला दिखाएंगे, और क्या पता
इस रमजान में कुछ दूसरी किस्म की रौनकें हमें देखने को मिलें, कुछ नए तजर्बात हमें करने को मिलें, हम और आपको कुछ नए एहसासात का तजर्बा हो, नई नई बातों का हम और आपको इदराक हो। अल्लाह ताला बहुत सारे खैर के पहलू इस रमजान में भी दिखा सकता है जो इन रौनकों का बदल हो, जो इन रौनकों के बदले में अल्लाह ताला मुझको और आपको नसीब फरमाता हो। हाज़िरीन गिरामी, इसीलिए मैं आप हज़रात और ख़वातीन से यह बात कहना चाहता हूं कि इस रमजान का भरपूर तरीके से इस्तेमाल करने, इस्तिग़लाल करने या इसमें इबादत करने के लिए अभी से हम और आप कमर बस्ता हो जाएं, कमर कस ले, तैयार हो जाएं और अल्लाह ताला की इबादत करने वाले हम और आप अपने आप को बनाने की कोशिश करें। इस सिलसिले में कुछ बातें हैं जिनका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। रमजान के महीने में भी लॉकडाउन की वजह से मस्जिदों में हाजिरी पर पाबंदी अभी भी जारी है। आप और मैं ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि रमजान के महीने में मस्जिद में हाजिरी का शौक बढ़ जाता है। जो नमाज के पाबंद हैं वो भी और ज्यादा शौक से आते हैं और बहुत सारे वो मुसलमान भी जो आम दिनों में मस्जिद का रुख नहीं करते, रमजान में मस्जिदों का रुख करना चाहते हैं। इस बुनियाद पर सबसे पहली बात आज आपके सामने मैं ये रखना चाहता हूं कि आपके सामने अहले इल्म ने, आपके सामने उलमाए किराम ने शरीयत इस्लामिया के दलाइल और उसके तकाजों की रोशनी में और मुल्क के हालात और कानून की जिस किस्म की सूरत हाल है उसके पेश नजर यह दरख्वास्त की है, रमजान से पहले भी की है और रमजान से मुताल्लिक खुसूसी तौर पर आपसे की है कि लॉकडाउन की यह मुद्दत, रमजान इसी में शुरू हो रहा है लेकिन इसके बावजूद हम और आप अपने अपने घरों तक ही रुक कर रमजान की इबादतों को अंजाम दें। इस मौके पर होता क्या है, एक तो कुछ इबादत का शौक और दूसरी तरफ कुछ जज्बाती नौजवान जो आम दिनों में मस्जिदों का रुख नहीं करते, रमजान के महीने में वो मस्जिदों तक आना चाहते हैं और उनको लगता है कि इसमें सिर्फ कानून रुकावट है, कानून से टकराने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो तैयार हो जाते हैं, कौन रोकता है, हम देखेंगे, हम मुकाबला करेंगे। आपको समझना चाहिए कि आपकी ये शरई जिम्मेदारी है कि इस मौके पर मस्जिदों में हाजिरी पर इसरार न करें। आपके सामने उलमाए किराम ने इससे पहले भी शरई दलाइल की रोशनी में यह मसला रखा है कि माह रमजान में भी मस्जिदों में हाजिरी पे इसरार न करें। मैं आपको बताना चाहता हूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई। सही इब्ने हिब्बान की रिवायत है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा वगैरहुमा से यह हदीस मरवी है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه। अल्लाह तबारक व तआला को यह बात कि अल्लाह की दी हुई रुखसतों को लोग अपनाएं उतनी ही पसंद है जितनी ज्यादा अजीमत वाले काम अगर बंदे करते हैं तो अल्लाह तआला को पसंद आते हैं। एक काम में अजीमत होती है, रुखसत होती है। अगर आदमी आम दिनों के अंदर जब सब कुछ नॉर्मल रहे तो जिस तरह अजीमत वाले पहलू को इख्तियार करे तो फजीलत वाली बात है, जरूरत के वक्त में दी गई रुख्सत को बंदा इख्तियार करता है तो अल्लाह ताला को उतना ही पसंद आता है जितना अजीमत वाले मामले में होता है। इसका मतलब यह हुआ कि लॉकडाउन की सूरत हाल में अगर आपके सामने रुख्सत के तौर पर भी यह बात रखी जा रही है कि शरीयत में आपके लिए रुख्सत है तो आपको इस रुख्सत को अपनाना चाहिए और इस यकीन के साथ अपनाना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला के पास आपके अजर में कमी नहीं, अल्लाह ताला को पसंद है कि आप इस रुख्सत को अपनाएं। लेकिन मैं आपके सामने बताना चाहूंगा यह मामला सिर्फ रुख्सत का नहीं, इसलिए कि अक्सर यह गलतफहमी भी हो जाती है कि हम एक पहलू से यह बता रहे हैं कि अगर यह रुख्सत हो तब भी तो लोग इसका मतलब ये समझने लगते हैं कि इसका मतलब यह हुआ कि मस्जिद में हाजिरी देना अजीमत वाली बात है, नहीं, हम अजीमत वाला काम ही करेंगे। नहीं, मस्जिद में हाजिर होना या अजीमत वाला काम इन हालात में नहीं है। हम ये बात बताना चाह रहे हैं कि अगर ये रुख्सत भी होगी तो वो अल्लाह ताला के नजदीक महबूब होगी, आपका यहां हाजिर ना होना अल्लाह ताला को महबूब होगा, लेकिन ये हाजिरी, यहां हाजिरी आपके लिए दुरुस्त नहीं है। अहले इल्म ने इस सिलसिले में काफी तफसीली बातें रखी हैं, वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं आपके सामने बात रखूं। यहां आप ये बात याद रखें कि एक तो ये जो लॉकडाउन की सूरत हाल है, सोशल डिस्टेंस मेंटेन रखने की जो बात कही गई है इसके पीछे बहुत सारी तफसील है और तफसील इस माने में कि हर मुल्क अपने अपने हालात के मुताबिक फैसले लेता है। हिंदुस्तान जैसे बड़ी आबादी वाले मुल्क में अगर मर्ज बड़ी
बड़ी तादाद में आम हो गया, मरीजों की तादाद हद से ज्यादा बढ़ गई, तो फिर इस मर्ज पर काबू पाना मुश्किल होगा। इस बुनियाद पर खसूसी तौर पर यहां सबसे ज्यादा तवज्जो सोशल डिस्टेंसिंग पर की दी जा रही है, इसलिए हम और आपको इसकी पाबंदी करनी चाहिए। और अगर हम ये पाबंदी कर रहे हैं तो यह रुख्सत नहीं है, यह शरीयत का हुक्म है कि हम और आप इसकी पाबंदी करें। इस सिलसिले में अहले इल्म ने मकासिद शरीयत और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के ला ज़रारा वला ज़िरार, कि न खुद तुम नुकसान उठाओ न दूसरों को नुकसान पहुंचाओ, इस किस्म की अहादीस वगैरह की रोशनी में यह मसला बताया है कि सोशल डिस्टेंसिंग का ये जो मसला है यह खालिस शरई दलाइल पर मबनी भी है, इसलिए लोगों को इसकी पाबंदी करनी चाहिए। बहुत सारे लोगों का एक मामला यह है कि वो लोग एक चीज ठान लेते हैं कि मस्जिदों में आकर इबादत करें तो ही रमजान का की रौनक गोया मिलती है या अजर मिलता है। याद रखो मेरे भाइयों, मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक वाकया ये पेश आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत कर आए, हिजरत करके आए, तो पहले पहल 17 महीनों तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन मुल्क शाम की तरफ रुख करके पढ़ते थे नमाज में, किबला मुल्क शाम में बैतुल मक्दिस को किबला बनाकर पढ़ते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से किबला तब्दील करके काबतुल्लाह को किबला बना दिया गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म के पाबंद। अल्लाह ने कहा बैतुल मक्दिस को किबला बनाओ तो उसे बनाया, अल्लाह ने कहा कि काबतुल्लाह को किबला बनाओ तो उसे बनाया। ऐसे मौके पर यहूदियों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एतराज करना शुरू किया कि आप लोगों ने जो किबला तब्दील कर लिया है यह आपका किबला किबला नहीं है। सूरह बकरा में अगर आप पढ़कर देखें दूसरे पारे की शुरुआत से लेकर आप अगर पढ़ते आएंगे तो आपको पता चलेगा एक से ज्यादा आयतों में अल्लाह ताला ने एक हकीकत यह बताई कि देखो लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल मशरिक वल मग़रिब, नेकी ये नहीं कि तुम मशरिक या मगरिब की तरफ रुख करो, नेकी ये है कि अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक ईमान लाओ और अल्लाह ताला के अहकाम जो है जिन बातों के करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया उनको अपनाओ, और अल्लाह के अहकाम ही में से किबला तब्दील करना भी है, तो किबले की तब्दीली को कबूल करना यह मोमिन की अलामत, यह ईमान वाला होने की दलील है। इसका मतलब यह हुआ कि अगर बदले हालात में इस्लामी शरीयत के तकाजे ये हैं कि हम अपने अपने घरों में रुककर इबादत करें तो ऐसा करना यह अल्लाह ताला के नजदीक हमारा और आपका इम्तिहान है। जैसे किबला तब्दील करके अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को आजमाया था, हो सकता है यह हमारी आजमाइश हो कि हम और आप अल्लाह ताला के अहकाम के पाबंद हैं या हमारे और आपके मिजाज और सोच के ज्यादा पाबंद हैं। मैं ये बात भी आपके सामने बताना चाहूंगा कि सिलसिले में सोशल मीडिया पर आपके सामने मुख्तलिफ मुल्कों के वीडियो आते हैं कि हर मुल्क के अंदर अलग अलग किस्म की पॉलिसियां अपनाई जा रही हैं, नमाज कायम करने के अलग अलग तरीके अपनाए जा रहे हैं। याद रखें आप अपने मुल्क के हालात और आपके अपने मुल्क के अहले इल्म के जो फैसले होते उनके ताबे हैं, नहीं कि आप अपने अपने तौर पर किसी भी मुल्क का कोई वीडियो देखकर अपने फैसले लेने की तैयारी कर लें। मुल्क के हालात अलग होते हैं, मुल्क के कवानीन अलग होते हैं, और इन हालात और इन कवानीन की रोशनी में शरीयत के तकाजे जो होते हैं उनमें से क्या बदल सकते हैं क्या नहीं बदल सकते, ये अहले इल्म की जिम्मेदारी होती है, और अहले इल्म इन्हीं सारी बुनियादों को सामने रखकर आपकी रहनुमाई करते हैं। और हिंदुस्तान के अंदर आपको इस बात की हिदायत दी जा रही है, और ऐसे हर उस मुल्क के अंदर जहां टोटल लॉकडाउन की सूरत हाल है कि आप वहां पर अपने अपने घर में रुक कर इबादत करें, आप इस पर इसरार ना करें कि आप मस्जिद पहुंचकर इबादत करेंगे। अब जब हम ये बात कर रहे हैं कि लॉकडाउन में हमें अपने घरों पर ही रहना है तो जाहिर बात है रोजों का मामला अपना मामला है, उसका मस्जिद से खसूसी रिश्ता नहीं है। फर्ज नमाजों की जहां तक बात है आपको अपने घर में पढ़नी है जैसे आप अब तक पढ़ते आए हैं। नमाज तरावीह की जहां तक बात है इस सिलसिले में बहुत सारी बातें जो लोगों के अंदर सवालात की शक्ल में आ रही हैं, बहुत सारे इश्कालात हैं लोगों के जहनों में पैदा हो रहे हैं, हम ये मसला भी आपके सामने वाजह कर देना चाहते हैं। जहां तक नमाज तरावीह की बात है आप ये बात याद रखें, नमाज तरावीह सुन्नत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, बल्कि यह सुन्नत मुअक्कदा है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसका एहतमाम किया है। ये फर्ज के बाद इसका दर्जा है।
जब फर्ज नमाजों ही में पंज वक्ता मस्जिद में हाजिरी आपके लिए इजाजत उसमें नहीं है, तो फिर आप फर्ज नमाज के बाद वाले दर्जे की नमाज के लिए मस्जिद में हाजिरी के लिए इसरार करें, यह कहां दुरुस्त हो सकता है? आप और मैं इस मामले को समझने की कोशिश करें कि फर्ज नमाजें जिस तरह हम अपने घरों में पढ़ते हैं, बिल्कुल इसी तरह नमाज तरावी भी हमें अपने अपने घरों के अंदर पढ़नी चाहिए। इस सिलसिले में एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ऐसे सवालात आ रहे हैं और अभी से खबरें आ रही हैं कि मुख्तलिफ सोसाइटियों में बाज घरानों खानदानों के अंदर अभी से इसका एहतमाम किया जा रहा है कि एक हाफिज कुरान का तायुन कर लिया गया है कि सोसाइटी के सारे लोग वहां इकट्ठा होकर सोसाइटी में पंज वक्ता बाजमात भी पढ़ेंगे और रात की तरावी भी पढ़ेंगे। अगर ऐसी कोई बात हो रही है तो यह आपकी गलती है, शरअन आपके लिए ऐसा करना गलत होगा। क्यों? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला ज़रर वला ज़िरार, कि न खुद नुकसान उठाओ ना दूसरों को नुकसान पहुंचाओ। यहां पर दोहरे किस्म का नुकसान। एक मसला तो यह है कि आपके पास सोशल डिस्टेंसिंग जरूरी है। अभी मैं आपको बताना चाहूंगा, लोग इस मामले को नहीं समझ पाए। अभी पिछले दिनों दिल्ली के सीएम ने आपके सामने एक रिपोर्ट दी, एक दिन में 750 के करीब मरीजों को टेस्ट किया गया, तकरीबन पौने 200 मरीज ऐसे सामने आए जो मुतासिर हैं, हालांकि उन पर बीमारी की कोई अलामत कोई निशानी नहीं। आप इस मामले की नजाकत को समझें, इसलिए अल्लाह के लिए ऐसा हरगिज ना करें कि आप अपने घरों के अंदर, आप अपनी सोसाइटियों के अंदर, आप अपनी बिल्डिंगों की छत पर अतराफ अकनाफ के लोगों को इकट्ठा करके किसी हाफिज कुरान को रखकर नमाज पढ़ने पढ़ाने का एहतमाम करें। ना आप फर्ज नमाज के सिलसिले में ना तरावी के सिलसिले में, दोनों में इस किस्म का कोई एहतमाम ना करें। और जहां तक नमाज तरावी पढ़ने की बात है, नमाज तरावी असल इबादत ही इनफिरादी इबादत है, असल इबादत ही इनफिरादी इबादत है। इसमें बाजमात पढ़ना जायज है। मैं आपको बताऊं, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैहि ने मुवत्ता इमाम मालिक के अंदर हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब सहाबा को और उस दौर में मौजूद ताबईन को एक इमाम हजरत उबई इब्ने काब की इमामत में इकट्ठा किया था, तो इस हदीस को इमाम मालिक ने जब रिवायत किया तो इमाम मोहम्मद ने मुवत्ता इमाम मोहम्मद के अंदर इस रिवायत नकल करने के बाद यह कहा है कि अहले इल्म ने जमात को ततवुअन जायज करार दिया है, यानी बाजमात पढ़ना सुन्नत हो सकता है, जायज है, लेकिन जमात तरावी के लिए जरूरी नहीं है। बल्कि कई अहले इल्म की तहकीक के मुताबिक यह नमाज इनफिरादी नमाज ज्यादा अफजल है। लेकिन अगर आप जमात के साथ पढ़ना चाहते हैं ताकि एक दूसरे से हिम्मत मिले, एक दूसरे से आपको इबादत करने में मदद मिले, बिल्कुल जायज है, आप पढ़ सकते हैं। लेकिन यह कैसे होना चाहिए? वही घर के आपके अपने लोग, घर का मर्द और उसके घर की जो औरतें जो बच्चे, बस वही लोग बाजमात नमाज पढ़ने की कोशिश करें। असल में हमारे और आपके समाज में ये जो मसला तरावी के सिलसिले में आता है, दो बुनियादी गलतियों की वजह से आता है। एक तो ये समझते हैं कि तरावी भी फर्ज नमाज की तरह बाजमात पढ़ना जरूरी है, जिसकी वजह अभी मैंने आपके सामने की। वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ये समझते हैं कि नमाज में कुरान का खत्म करना जरूरी है, तभी तरावी तरावी होती है। इसी वजह से ये लोग क्या करते हैं, हाफिज़े कुरान को लाकर तरावी मुकम्मल करने की फिक्र करते हैं। मैं आपके सामने ये मसला भी वाजे कर देना चाहता हूं कि याद रखिए कि कुरान मजीद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि हर साल हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह के नबी कुरान सुराया करते थे। जिस साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी रमजान था, अल्लाह के नबी ने दो मरतबा हजरत जिब्रील को कुरान सुनाया, जितना कुरान के नाजिल हुआ होता था। लेकिन यह नमाज तरावी में नहीं था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मामूल नमाज तरावी में नहीं था। इसलिए यह जो बाज़ अहले इल्म का कौल है कि नमाज तरावी में कतबे कुरान होना चाहिए, यह सही नहीं है। हां, बाज़ अहले इल्म ने कहा कि अगर कुरान खत्म कर लेते हैं तो बेहतर है, और बेहतर है कहने वालों का भी मतलब यह होता है कि जरूरी नहीं है, उसके बगैर भी नमाज तरावी होती है, सही होती है। इसलिए आप इस मसले को बुनियाद बनाकर भी जमात बनाने की ऐसी शक्ल के सोसाइटी में जमात हो रही है, घर में अतराफ अकनाफ के लोगों को इकट्ठा करके जमात हो रही है, ऐसी गलती ना करें। आपको यह बात मालूम होनी चाहिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
अपने जमाने में बाज मौकों पर ऐसा भी हुआ कि कुछ मुनाफिकीन ने नबी अलैहिस्सलाम के सामने ऐसी गलतियां की कि जिसके नतीजे में सहाबा ने अल्लाह के नबी से कहा, अल्लाह के नबी इजाजत दीजिए तो इनकी गर्दन उड़ा देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात कही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा छोड़ दो, मैं नहीं चाहता, यह हमें पता है कि हम उनको क्यों सजा दे रहे हैं, लेकिन बाहर वाले लोग क्या कहेंगे, मैं नहीं चाहता कि लोग ये कहें इन्ना मुहम्मदन यक्तुलु अस्हाब, कि मोहम्मद खुद अपने साथियों का कत्ल करते हैं, उनको नहीं पता ना किस वजह से कर रहे हैं, लेकिन बाहर वाले खामखा ये कहेंगे कि मोहम्मद अपने ही साथियों का कत्ल करते हैं। मतलब ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज जायज उमूर को इसलिए तर्क किया कि बदनामी ना होने पाए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम और मुसलमान और प्यारे नबी का नाम बदनाम ना हो, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मना किया। ये हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हमारे और आपके तसर्रुफात से कौम के सामने बदनामी का, कौम के सामने हालात के बिगड़ने का इम्कान पैदा ना हो। आप जानते हैं कि कुछ बदख्वाह कुछ बुरी नीयत वाले मुंतजिर हैं कि एक मरतबा फिर रमजान के मौके पे मुसलमानों की तरफ से कोई हलचल हो, मुसलमानों की तरफ से कुछ आगे पीछे मामलात हों, तो फिर से सारा इल्जाम उनके सर मूंड दें, उनकी जिम्मेदारी इस बीमारी की जिम्मेदारी उनके सर डाल दें, लोग मुंतजिर हैं। ऐसी सूरत में आपकी ये शरई जिम्मेदारी बनती है और आपकी ये मिल्ली जिम्मेदारी बनती है कि आप इस्लाम की या कौम की बदनामी का सबब बनने से परहेज करें। इस्लाम ने आपको इजाजत दी, इस्लाम ने आपको रुख्सतें दी, इस्लाम ने आपको अल्टरनेट और बदील दिए, इस्लाम ने अगर एक रास्ता बंद हो तो दूसरा रास्ता क्या है यह बताया है। जब आपके पास इसकी गुंजाइश निकलती है तो क्यों आप पहली बातों पर इसरार करके खुद के लिए और दूसरों के लिए मसाइल पैदा करें। हाजिने गिरामी, यह सबसे पहली बात थी जो जमात से मुताल्लिक थी कि नमाज तरावी में जमात के सिलसिले में हमें ऐसी कोई हरकत नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात, नमाज तरावी से मुताल्लिक कुछ मसाइल मैं आपके सामने गिना देता हूं। नमाज तरावी रात के इब्तदाई हिस्से में भी आप पढ़ सकते हैं, रात के आखिरी हिस्से में भी पढ़ सकते हैं। बाज लोगों का यह मानना कि तरावी अलग है तहज्जुद अलग है, सही नहीं है। एक ही नमाज है जो कियामुल लैल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावीह के लिए भी कियाम का लफ्ज इस्तेमाल किया, मन काम रमजान, जो रमजान का कियाम करे यह कियाम कहलाता है। कियामुल लैल इसका आम नाम है। वही अगर रात के आखिरी हिस्से में पढ़ी जाए तो इस कियामुल लैल को तहज्जुद कहा जाता है, और इसी कियामुल लैल को बाद के जमाने में, सहाबा के जमाने और उसके बाद के जमाने में, अल्लाह के नबी के जमाने में नहीं, बाद के जमाने में तरावीह का नाम दिया गया। जब रमजान में यह पढ़ी जाती थी, बाजमात पढ़ी जाती थी, तब इसका नाम तरावीह बाद में दिया गया। वो एक ही नमाज है। आपकी सहूलत के मुताबिक आप चाहें तो नमाज ईशा के फौरी बाद पढ़ लें, या रात के दरमियानी हिस्से में पढ़ लें, या रात के आखिरी हिस्से में पढ़ें। सहूलत के मुताबिक आप कभी भी यह नमाज पढ़ सकते हैं, लेकिन इनमें से बेहतर वक्त रात का आखिरी पहर है, रात का आखिरी हिस्सा। रात का जो तीन हिस्से अगर रात के आप करते हैं, सूरज गुरूब होने से लेकर तुलुए फजर तक तीन हिस्से अगर आप रात के करते हैं, तो तीसरा जो हिस्सा होता है उस तीसरे हिस्से के अंदर अगर आप पढ़ते हैं तो यह सबसे ज्यादा फजीलत वाला वक्त है। इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस वक्त अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया जो हमारी तरफ से पहला आसमान है उस पर उतर कर आता है और बंदों से पूछता है कोई मगफिरत तलब करने वाला कि मैं मगफिरत कर दूं, है कोई मांगने वाला कि मैं उसे दे दूं, है कोई दुआ करने वाला कि मैं उसकी दुआ को कबूल करूं। इसलिए यह वक्त सबसे ज्यादा अफजल है। इसीलिए हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दोबारा, अल्लाह के नबी के जमाने में बाजमात नमाज हुई थी तीन दिन, उसके बाद दोबारा फिर से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसकी दोबारा शुरुआत की तो रात के इब्तदाई हिस्से में बाजमात नमाज ये पढ़ा करते थे। हजरत उमर ने खुद ये बात कही, वल्लती यनामून अन्हा खैरुम मिनल्लती युसल्लून, वो वक्त जिस वक्त में ये नमाज पढ़ रहे हैं उसके मुकाबले में जिस वक्त ये सोए रहते हैं वो वक्त ज्यादा फजीलत वाला है। रावी हदीस खुद ये बताते हैं कि उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बताना चाहते हैं, यानी आखिर अल्लैल, यानी अस्सलात फी आखिर अल्लैल, रात के आखिरी हिस्से में नमाज पढ़ने को वह अफजल करार देते हैं। आप अपनी सहूलत के हिसाब से इब्तिदा में पढ़े, आखिर में पढ़े, लेकिन आखिर में पढ़ना ज्यादा फजीलत वाली बात है। इसलिए
आप अपनी नमाज को चाहे आप रात के आखिरी हिस्से में पढ़ें या शुरू में पढ़ें, उसे तरावी कहें, आखिर में पढ़ते हैं तो तहज्जुद कहें, या एक नाम कियामुल लैल का आप दें, एक ही नमाज है, उसका एहतमाम आप कभी भी कर सकते हैं। नमाज तरावीह को इनफिरादी भी आप पढ़ सकते हैं, बाजमात भी आप पढ़ सकते हैं, और खास तौर पर हमारे अपने माहौल में लोगों को तन्हा इबादत करने में अगर लज्जत नहीं है, तन्हा इबादत करने में ज्यादा देर तक इबादत करने का उनके अंदर हौसला नहीं है, तो फिर उनको करना क्या चाहिए? उनको करना यह चाहिए कि वो बाजमात नमाज पढ़ लें, और जब बाजमात नमाज पढ़ते हों तो कुछ अहकाम का ख्याल रखें। सबसे पहला हुक्म तो ये कि जमात में सफबंदी का ख्याल रखें। आप हजरात जो लॉकडाउन के अंदर कोविड 19 की ये जो सीरीज सुन रहे, इसमें अगर पीछे जाकर देखें, घर में नमाज के बाद अहकाम के नाम से सफबंदी और उससे मुतालिक मसाइल मैंने तफसील से बयान किए। मुख्तसरन आपके सामने ये बयान करना है कि इमामत मर्द ही कर सकता है, औरतें मर्दों की इमामत नहीं कर सकती, मर्द ही इमामत कर सकता है। अब मर्दों में भी वो मर्द इमामत करे जो मर्द कुरान को सबसे ज्यादा पढ़ने वाला हो, सबसे ज्यादा अच्छे अंदाज से पढ़ने वाला हो, और सबसे ज्यादा कुरान जिसे याद हो। हत्ता के घर के अंदर बाप को याद नहीं, बेटे को कुरान ज्यादा याद है तो बेटा इमामत का ज्यादा हकदार है। इस सिलसिले में यहां तक भी मसला याद रखें, सही बुखारी सुनन अबी दाऊद वगैरह की रिवायत की रोशनी में, बच्चा नाबालिग भी हो, बच्चा नाबालिग हो लड़का, लेकिन वो कुरान ज्यादा अच्छा पढ़ने वाला हो और उसे नमाज के मसाइल मालूम हो, नमाज के मसाइल मालूम हो, तो फिर वो बड़ी उम्र के आदमी के मुकाबले में नाबालिग होने के बावजूद इमामत का ज्यादा मुस्तहिक है। हजरत अम्र इब्ने सलमा ऐसे ही एक सहाबी थे, नाबालिग सहाबी थे, उनके कबीले वाले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस्लाम कबूल करके लौटे तो कहा अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया कुरान जो सबसे ज्यादा पढ़ने वाला है वो इमामत करे, लिहाजा तुम ही कुरान सबसे ज्यादा पढ़ने वाले हो, तुम आगे बढ़कर इमामत करो। कौम के लोगों ने उनको इमाम बना लिया था। तो पहला मसला यह कि मर्द इमामत करे और मर्दों में जो कुरान सबसे ज्यादा जानता है वो इमामत करे। औरतें मर्दों की इमामत नहीं कर सकती हैं, अलबत्ता अगर औरतें खुद सिर्फ औरतें नमाज पढ़ रही हैं, सिर्फ औरतें नमाज पढ़ रही हैं, बेहतर यह है कि औरतें मर्दों ही की जमात में पीछे शामिल रहें। लेकिन अगर कहीं घर में मौका नहीं हो रहा है, औरतें ही पढ़ रही हैं, जैसे इब्तिदा में मर्दों ने पढ़ लिया, रात के आखिरी हिस्से में औरतें पढ़ रही हैं, या इब्तिदा में औरतें पढ़ लेना चाहती इसलिए कि मर्द आखिरी हिस्से में पढ़ना चाहते हैं, जैसे भी मामला हो, सिर्फ अगर औरतें हैं तो औरतें औरतों की इमामत कर सकती हैं, यानी एक औरत बकिया औरतों की इमामत कर सकती है, उनके अंदर भी कुरान सबसे ज्यादा जो पढ़ना जानती है वो इमामत करेगी, शर्त यह कि उसे इमामत के मसाइल मालूम रहे। जहां तक सफबंदी का मामला है, सब की तरतीब यह है कि मर्द इमाम आगे खड़ा होगा, अगर उसके साथ सिर्फ अकेला मर्द है तो उसके दाएं तरफ राइट साइड में खड़ा होगा, और अगर एक से ज्यादा मर्द हैं तो वो पीछे सफ बांधेंगे। मर्द के पीछे जो औरतें सफ बनाती हैं, चाहे एक औरत हो या कई औरतें हो, वो इमाम के पीछे, और अगर इमाम के पीछे मर्द हैं तो मर्दों की सफ के पीछे सफबंदी करेंगी, वो अपनी सफ अलग ही रखेंगी। और अगर औरत इमामत कर रही है तब फिर यह मामला है कि औरत सबसे आगे खड़े होकर इमामत नहीं करेगी, सफ ही में खड़े होकर वो इमामत करेगी। इस बात का औरत को ख्याल रखना चाहिए। और औरतों की इस इमामत के मसले की दलील हजरत आयशा सिद्दीका और हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की रिवायतें, जिसे इमाम शाफी ने अपनी मुसनद के अंदर और इमाम बैहकी ने अपनी सुनन के अंदर रिवायत किया, लेकिन बाज़ अहले इल्म इन हदीसों को के सिलसिले में कलाम करते हैं जबकि दीगर अहले इल्म इन हदीसों को साबित मानते हैं। यही रिवायतें इस बात की दलील है कि औरत इमामत कर सकती है, और यही रिवायतें इस बात की भी दलील है कि औरत सफ के दरमियान खड़ी होगी, आगे नहीं खड़ी होगी, इसलिए कि हजरत उम्मे सलमा और हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के तरीके नमाज में यही बात जिक्र की गई है। नमाज तरावी के सिलसिले में यह मसला भी हम और आपको मालूम रहना चाहिए कि नमाज तरावीह में आम तौर पे लंबा कियाम मतलूब है। आदमी जहां तक लंबा कियाम कर सकता है उतना लंबा करे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की कैफियत बयान करते हुए हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा फरमाती फला तसअल अन हुस्निहिन व तूलिहिन, कितनी अच्छी नमाज और कितनी लंबी नमाज अल्लाह के नबी पढ़ते थे मना पूछो। मतलब यह कि अल्लाह के नबी लंबा कियाम करते थे, लंबे सुजूद, लंबा
रुकू अल्लाह के नबी किया करते थे। अब यहां एक मसला है कि हम में से अवाम उन्नास में से एक बड़ी तादाद ऐसी है जिनको बहुत ज्यादा सूरतें याद नहीं या कुरान का बहुत ज्यादा हिस्सा याद नहीं है, तो वो क्या करें? आपकी तरावीह अगर छोटी छोटी सूरतें पढ़कर ही आप मुकम्मल कर लेते हैं, आपकी नमाज हो जाएगी, तरावीह दुरुस्त हो जाएगी। जैसे आप अपनी आम नमाजों के अंदर छोटी छोटी सूरतें पढ़ते हैं, वैसे अगर आप तरावीह में वही सूरतें पढ़ लेते हैं, आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। अगर आप दो तीन सूरतें एक रकात में मिलाकर पढ़ते हैं ताकि रकात जरा लंबी हो, हर सूरत के बाद बिस्मिल्लाह और फिर नई सूरत, फिर बिस्मिल्लाह फिर नई सूरत, ऐसे अगर आप दो दो तीन तीन सूरतें एक रकात में पढ़ते हैं मिलाकर, और ऐसा हर दो रकात में वही दो सूरतें जो पिछली दो रकात में पढ़े हैं ऐसे भी अगर आप पढ़ते हैं तो भी आपकी नमाज दुरुस्त है, ऐसे भी आप अपनी नमाज को लंबी नमाज कर सकते हैं। और तीसरा एक मसला यह भी मालूम होना चाहिए कि अगर कोई किसी घर के अंदर कुरान पढ़ने वाला इमाम या कुरान पढ़ने वाली खातून इमाम जो खवातीन की इमामत कर रही है, अगर कुरान देखकर लंबा कियाम करना चाहते हैं तो शरीयत में इसकी गुंजाइश है। इसकी गुंजाइश है कि इमाम अगर कुरान हाथ में लेकर लंबी नमाज पढ़ना चाहता है, पढ़ाना चाहता है तो दुरुस्त है। अकेला आदमी है वो लंबी नमाज पढ़ना चाहता है, या इमाम है और वो लोगों को लंबी नमाज पढ़ाना चाहता है, मुसहफ लेकर इमामत कर सकता है। माई आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के गुलाम थे रकवान, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उन्हें नमाज पढ़ाने का हुक्म दिया तो उन्होंने अपने हाथ में मुसहफ लेकर नमाज पढ़ाई, इसका सबूत मिलता है। इस बुनियाद पर अगर कोई कुरान लेकर इमामत करता है, लंबी किरात करता है, तो ऐसा करना जायज है। लेकिन यह बात हम बताना चाहेंगे कि यह हुक्म उसके लिए है, न कि घर का हर आदमी पीछे कुरान लेकर खड़ा हो जाए, इसलिए कि कुरान लेकर खड़े होने में हाथ बांधकर खड़े होने का जो हुक्म है, जो हम हाथ बांधकर खड़े होते हैं उस हुक्म को गोया हम बदल रहे हैं या उस हुक्म में तब्दीली आ रही है। इसलिए जरूरत जिसको है इमाम को कि एक मसलहत है नमाज की और दूसरी मसलहत भी नमाज की इमाम के लिए जरूरी है। पीछे वालों का काम तो यही है कि वो कुरान सुनते रहें, तो वो लोग सुनते रहें, वो मुसहफ लेकर देखने की कोशिश ना करें। मुख्तसर ये मैं कहना चाहता हूं कि नमाज तरावी के सिलसिले में ये कुछ बुनियादी मसाइल हैं, इन मसाइल को हम और आप याद रखें। यहां लोगों के पास इस सिलसिले में कुछ और इस्तफसारात, लोगों के पास इस सिलसिले में कुछ और इस्तफसारात, वो ये कि क्या कोई आदमी इशा के फौरी बाद चार रकात पढ़ ले फिर रात के आखिरी हिस्से में उठकर चार रकात पढ़े, ऐसा कर सकता है? सवाल यह है कि ऐसा क्यों करना चाहते हैं? ऐसा करने का मकसद असल में यह होता है कि वो तरावीह अलग समझते हैं और फिर तहज्जुद अलग समझते हैं, और इसीलिए वो क्या करना चाहते हैं, इब्तिदा में चार रकात पढ़कर तरावीह का सवाब और आखिरी हिस्से में उठकर तहज्जुद का सवाब पाना चाहते हैं। एक ही नमाज है, फजीलत अगर हासिल करनी है तो रात के आखिरी हिस्से में पढ़ लें, और अगर नहीं तो रात के इब्तिदाई हिस्से में पढ़ लें। आपकी जो नमाज तरावी है वो पूरी रात में आप कभी भी पढ़ सकते हैं, इसलिए ये टुकड़े करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर कोई ऐसा पढ़ता है बस इसलिए कि रात के इब्तिदाई हिस्से में भी मुझे सवाब मिले, आखिर में भी सवाब मिले, तो जायज है। लेकिन इसके बजाय प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबा जैसे करते थे कि वो एक वक्त में पढ़ा करते थे, आप एक वक्त में पढ़ लें, ये ज्यादा बेहतर है। एक चीज होती है जायज होना और एक चीज होती है बेहतर होना। बेहतर यह है कि आप अपने वक्त में एक वक्त में नमाज पढ़ लें। अलबत्ता आप इसकी कोशिश जरूर करें। सही मुस्लिम की रिवायत में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई कि बंदा अगर इशा की नमाज जमात में पढ़ लेता है तो उसे आधी रात कियाम का सवाब मिलता है, और फजर की नमाज जमात में पढ़ लेता है तो फिर पूरी रात कियाम करने का अल्लाह ताला उसे सवाब दे देते हैं। तो आप क्या करें, आप अपनी तरावी इब्तिदा या अखीर में पढ़ लें, लेकिन इशा की नमाज और फजर की नमाज अपने घर में अपने घर वालों के साथ बाजमात अदा करें। इसकी फिक्र करें कि इससे पूरी रात इबादत करने का आपको सवाब मिल जाता है। एक और मसला भी ये है कि माह रमजान में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान करदा एक और फजीलत है जिसके हुसूल की हर साल रमजान में हम कोशिश करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई है कि मन फत्तर सईमा, जो आदमी किसी रोजेदार को इफ्तार करवाए तो उसके रोजा रखने के बराबर इफ्तार खिलाने वाले को भी सवाब मिलेगा। अब इस महीने में हम और आप कैसे इसका सवाब हासिल कर सकेंगे? बहुत सारे लोग
उसके लिए हो सकता है कि घर बार के अंदर रिश्तेदारों को बुलाकर इकट्ठा करके दावत करने की कोशिश करेंगे, पड़ोस के लोगों को इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे। नहीं, आप ऐसा ना करें। आपका मामला यह नहीं कि इफ्तार आप अपने घर में बुलाकर खिलाएं पिलाएं तभी होगा, नहीं। आप ऐसा भी तो कर सकते हैं कि आप अपने घर में बनाएं, और जरूरी नहीं कि एक ही दिन बनाएं, या तो बनाएं आप अपने घर में बगैर किसी भीड़ को इकट्ठा किए हुए और मुतालिका अफराद के घर भिजवा दें, वो लोग खा लेंगे इफ्तार तो आपको अजर मिल जाएगा। या ये भी हो सकता है कि रोजाना आप अपने अपने पड़ोस के और आपके रिश्तेदारों के घरों में से किस किस घर में भेजना है एक मामला तय कर लें, और रोज आपके घर में जो इफ्तार बनता है उसमें थोड़ी सी मिकदार बढ़ाकर किसी दिन इस घर वालों को, किसी दिन दूसरे घर वालों को शरीक कर लें। इस तरह आप चाहें तो इस इफ्तार की सुन्नत पर भी आप अमल कर सकते हैं बगैर भीड़ इकट्ठा किए हुए। और खास तौर पर यह बात बताना चाहेंगे कि इस वक्त आप जानते हैं कि 2 घंटे का ब्रेक आपको दिया जाता है खरीदो फरोख्त करने के मामले में। माह रमजान में भी इस बात का ख्याल रखें कि इफ्तार का सामान खरीदते हुए दुकानों में, या फिर ये कि उस सिलसिले में कुछ पकवान वगैरह जो बाजारों में बिकते हैं वो लेते हुए, खरीदते हुए आप इस बात का ख्याल रखें कि आपको खुद की भी हिफाजत करनी है, दूसरों की भी हिफाजत करनी है, और सबसे बढ़कर एक मिसाल बनना है। लोग चाहते हैं कि इन्हीं सब मुनासबतों में आपके भीड़ भाड़ को इस बीमारी के फैलने का जिम्मेदार बता दें, बना दें, और आपकी यह जिम्मेदारी है कि आप बताएं कि हम अपने मुआमलात में कितने मुहज्जब और कितने सिस्टमेटिक हैं, कितना जो है निजाम के पाबंद हैं, इसका सबूत हम और आप देने की कोशिश करें। यह इफ्तार का मसला भी कहीं ऐसा ना हो कि कौम मिल्लत की बदनामी का सबब बने, इसका हम और आप ख्याल रखें। हाजिन गिरामी, ये कुछ मसाइल थे जो लोगों की तरफ से सवाल की शक्ल में आए थे। मुनासिब समझा गया कि आपके सामने मसाइल भी रख दिए जाएं और ये पैगाम भी दिया जाए कि हम और आप इस रमजान को गैर मामूली समझें। मैं आपको ये बात भी बताना चाहता हूं कि इस रमजान के महीने में हम रोजा भी रखें, हम तरावी का भी एहतमाम करें, कुरान से अपने ताल्लुक को मजबूत रखें, कसरत से कुरान की तिलावत किया करें, खास तौर पर जो सूरतें हमें याद हैं एक दूसरे को सुनाकर उसकी इसलाह कर लें कि उसमें कहीं गलतियां तो नहीं, मैंने कुछ गलत अल्फाज तो याद नहीं कर लिए, उनकी इसलाह कर लेने की कोशिश करें। इनके अलावा आप और मैं जो रमजान के महीने के अंदर दीगर नेकियां किया करते थे, सदका व खैरात की नेकी, जिक्र अजकार की नेकी, और उसके साथ साथ आखिरी अशरे की इबादतें वगैरह, हर रमजान की तरह इस रमजान की भी इबादतें करने की कोशिश करें। और जब हम ये बात कह रहे हैं कि हर रमजान की तरह इस रमजान की भी इबादतें करने की कोशिश करें, तो सवाल यह पैदा होता है कि एतिकाफ कैसे किया जाए। बहुत सारे लोग आप जानते हैं एक मसला यह समझते हैं कि मस्जिद अगर है तो कम से कम मस्जिद में या शहर में कम से कम एक आदमी को एतिकाफ में बैठना ही चाहिए। नहीं, शरीयत इस्लामिया की रोशनी में ऐसी कोई शर्त नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं है कि हर मस्जिद में कम से कम एक या पूरी बस्ती में कम से कम एक आदमी मस्जिद में बैठे, यह जरूरी नहीं है। अलबत्ता यह बात जरूर आप याद रख लें कि अगर कोई बैठना चाहता है, अगर उसके लिए मुमकिन है बैठना, तो एतिकाफ मस्जिद से जुड़ी इबादत है। और सही कौल के मुताबिक मर्द हो के औरत, मर्द हो के औरत हो, इस लॉकडाउन में अगर उसे मस्जिद में एतिकाफ करने का बगैर भीड़ लगाए एक आदमी अगर एतिकाफ में बैठने का मौका मिल रहा है, वो बैठना चाहता है बैठ सकता है, वरना मस्जिद में न होने की वजह से लॉकडाउन में चूंकि नमाजें घरों में हो रही हैं, क्या ये इबादत अपने घरों में की जा सकती है? सही मसला ये है कि वला तुबाशिरूहुन्न वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, एतिकाफ मस्जिद से जुड़ी इबादत है, मस्जिद अगर नहीं तो फिर आप अपने घरों में एतिकाफ के लिए नहीं बैठ सकते। यह मसला भी आपके सामने जिक्र करना जरूरी है। एक बड़ा मसला लोग ये भी पूछते आ रहे हैं, सवाल कर रहे हैं कि रमजान के इख्तिताम पे ईद का क्या मामला होगा। मैं आपके सामने ये बात बताना चाहता हूं कि अल्लाह का फजलो करम है कि अभी तक हालात ये तय नहीं कर पा रहे हैं कि वाकई मानों में कब ये लॉकडाउन उठाया जाएगा। अल्लाह से दुआ कीजिए, उम्मीद रखिए, हो सकता है कि रमजान का महीना खत्म होने तक शायद हालात कुछ बेहतर हो जाएं, शायद कुछ हालात बेहतर होकर
नमाजों को कुछ महदूद पाबंदियों के साथ या पूरी आजादी के साथ हमें नमाजों के लिए लौटने का मौका मिल जाए, ईद के लिए मौका मिल जाए, वक्त से पहले इन मसाइल को छेड़ना और कोशिश करना कि इनका फतवा ले लिया जाए, दे दिया जाए, यह मुनासिब नहीं। इसलिए इंतजार करें, जब वक्त आएगा अहले इल्म आपके सामने उस सिलसिले में क्या शरई रहनुमाई है वह आपके सामने बयान करेंगे। हाजिन गिरामी, यह कुछ मुतफर्रिक मसाइल थे जो आपके सामने बयान करने जरूरी थे। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को इन मसाइल को समझकर इनकी रोशनी में अपने रमजान को मुबारक रमजान बनाने की कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको एक बेहतरीन रमजान नसीब फरमाए, हम और आपको इस फुर्सत के लम्हे में आने वाले इस रमजान से भरपूर फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।